यह हीरो सर्विस सेंटर, इतनी भीड़ हो रही है यहाँ पर। देखेंगे अब कितना नंबर आएगा कितना नंबर नहीं आएगा। ये गाड़ी खड़ी हुई है बहुत सारी, देखते हैं कब तक नंबर आता है कब तक नहीं आता। दोस्तों देख सकते हैं कि मैं आया था सर्विस कराने के लिए तो हीरो सर्विस सेंटर के अंदर अपने स्प्लेंडर लेने के। तो यहाँ 8 बजे 8 बजे इतनी भीड़ हो रही है कि बस पूछो मत। पीछे दिखा सकता हूँ, पीछे ही है सर्विस सेंटर। इतनी भीड़ हो रही है, सुबह के 8 बज रहे हैं, 8 बजे इतनी भीड़ है तो पता नहीं क्या होगा। वैसे तो मेरा 8वां नंबर है, अभी पर्ची बनेगी 8वीं गाड़ी के पीछे है, पर्ची बनती है तो दिखा दो। ये सर्विस सेंटर ही है, सर्विस सेंटर पूरा अपनी गाड़ी गई है सर्विस सेंटर से बाहर और यहाँ देखेंगे तो आते ही चेकिंग करने के चले गए अपनी गाड़ी की। ये गाड़ी का सोकर सही हो रहा है, ये भाई हमारी गाड़ी कर रहे हैं सही। इसका हैंडल का सोकर का सारा कुछ है, ये खुल गई गाड़ी। ये गाड़ी लिया है मैं सर्विस से, 12 बज रहे हैं। 12 बजे के बाद इसका सोकर चेंज हुआ था, सोकर चेंज हुआ ये वाला। इसके हैंडल का मीटर नहीं चल रहा था, ये वाला तार बदला गया, ये वाला तार ये नया डला हुआ, ये रहा ये वाला है, ये वाला डला नया। बाकी ये कंडीशन है। ये गाड़ी धोऊंगा क्योंकि शोरूम में धुलती नहीं है। गाड़ी की कुछ कंडीशन अभी है, बाकी मीटर हो गया सही, क्लास हो गया। ये गाड़ी वॉश करा रहा हूँ मैं, वहाँ तो वॉश हुई नहीं सर्विस सेंटर, तो मैं अलग अपने दोस्त की एक दुकान है वहाँ पे मैं वॉश कर गाड़ी को वॉश करा रहा हूँ। यहाँ पे चमक जाएगी पूरी गाड़ी। और मैं इसकी कमानी करूँगा तो मेरे पास चेकिंग वाले घूम। ये हो गई गाड़ी कंप्लीट, धुलाई हो गई पूरी। ये कुछ लुक है गाड़ी का, इधर से भी दिखा देता हूँ। ये हो गई कंप्लीट।